ये देखो जी, पहुंच गए हैं सांप पकड़ने के लिए और खरेटी गांव और देखने के लिए भीड़ भी काफी आ चुकी है और सांप भी काफी ज्यादा होता है। जैसे भीड़ ज्यादा दिख रही है इतनी भीड़ सांपों की भी है। एक ही जगह पर बहुत ज्यादा सांप है। अभी दिखाते हैं आपको। आज तो चुनौती बनाएगी। चलो देखते हैं भाई। हाँ, चुनौती होगी आज तो सांप पकड़ने की। सांप बहुत ज्यादा है। पहले मैं उसके में ठहराऊं। एक सांप तो ये रहा सामने और एक सांप सामने पीपल का पेड़। पता था कूदेगा, पता था भाई। नजदीक जाते ही हो गया। यो एक है, दो हैं? दो हैं भाई, दो हैं। ये दो बैठे हैं सामने। दो बीच में बैठे हैं दीपू। एक हाँ हाँ, वो कोई तो कुएं में रहे हो भाई। रोड़ा बेरा क्यों है? पानी थोड़ा कम करवाना पड़ेगा क्यों दीपू? ये पानी कम हो सकता है। और वो बाज गया। हाँ, दो थे ना ये ऐसी ढीले को नहीं। इतने पानी कितना है इसके अंदर? प्रतीक है, पानी कितना है इसमें? जो निकलवानी का होगा निकलवा ले आगे। एक वो है देखो बैठा। ये सारे पानी में बहुत देर वापिस नहीं आए हैं। करीब करीब 4 फुट पानी है। क्या उसमें भी है? देख ये बैठे 6-7 बैठे दीपू। देख सारे जिंदा में छापे है। वो देखो पानी अंदर दबाने लग रही। वो रहा पानी अंदर है। हाँ, वो घना मोटा होगा ना बेटा। वो देखो वो रहा उस बैठी के ऊपर भी है। हाँ, इसमें तो और भी ज्यादा है इसमें। उसमें अगले में भी है। यहाँ सांप ही सांप है। ले भाई। और पानी इस गांव में आदमी कम लगा, सांप ज्यादा लगे हैं। नबड़ेगा लाठी। जब तक यहाँ स्पोर्ट मिले इसके ऊपर बैठे हैं। स्पोर्ट नहीं मिलेगी नीचे चले जाओगे। देखो लकड़ी को कैसा लपेटा लगाए हुए हैं। आगे वाले में और देख। हाँ, वो पाइप पे है भाई। 2-3 है तो बच्चे बैठे हैं भाई। इसमें भी बढ़िया बैठा पाएगा होगा। हाँ, इसमें वो गए अंदर है नाई में बढ़िया सामने। हाँ, वो बैठा हाँ, नाई में 3 बच्चे बैठे हैं। हाँ, इसमें तो ये इसके नीचे दिखे हैं। हाँ, इसमें तो पानी होगा 3 फुट के करीब। पानी कम से कम 5 फुट के करीब होगा ना। दीपू लग रहा तो तली दिखा है। तली दिखा है लेकिन साफ पानी है ना। हाँ, उसमें अगले का भी दिखा है। दीपू इनका इलाज पता की है? पानी कौन कर दे पड़ा रहा पानी का नुका नु उड़ा है। इतना पानी कौन इतना पानी दिखा धरती देख। ये पानी खत्म कैसे होगा दीपू? खत्म हो गया पानी तो खत्म होने में टाइम लग जाएगा। पानी फिर कैसे करें? और पानी खत्म हुए पीछे ना पकड़े जाए।